अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे कि लव बर्ड को बेचना, मजबूर होके बेचना मजबूरी कैसे बन गई। तो फ्रेंड्स, बात यही आती है कि उस टाइम तो हर बंदा ही ये अपनी तरफ से माहिर मास्टर बना हुआ था। ये आप ये लगा लें जी, वो लगा लें, ये कर लें, वो कर लें। न्यू फैंसर जितना भी इस फील्ड में आया हो उसका तो बेड़ा गर्क करके रख ही दिया है इन्होंने। तो बात वही आती है कि अपने मज़े हो जाएँ, दूसरे का वही है कि तेल होता है तो होने दें। तो यही बात है, अभी भी कुछ फ़िलासफ़र्स हैं, नमूने ऐसे मौजूद हैं आपके, जिनको अभी भी यही है कि होल्डिंग पावर पैदा करो। होल्डिंग पावर कितनी का इंसान पैदा कर सकता है फ्रेंड्स? आप खुद ही देख लें, अगर न्यू फैंसर कोई इस फील्ड में आता भी है, शौक लेके आया भी है, अभी का तो अभी सारे कह रहे हैं कि वो नहीं थी पावर तो वो आए क्यों जी, घुसे क्यों जी, आप जान छुड़ाने वाली सारी बात कर रहे हैं। लेकिन उस टाइम सारे ही ऐसे आवाज़ें दे रहे थे जैसे ये कोई सर्कस लगा हुआ है, अभी आ जाओ जो मेला लूट लो यहाँ पे आके। क्यों? वो अपना बर्ड सेल करना था। अपनी जो म्यूटेशनें लगाई थी या कमर्शियल हिसाब से जो बर्ड्स लगाए हुए थे वो सारे ढेरों के ढेर इनके पास मौजूद थे, इन्होंने वो निकालने थे। अभी भी कुछ फिलासफर ऐसे हैं बीच में कि जो अभी भी यही बोले जा रहे हैं होल्डिंग पावर, वो कितनी को होल्डिंग पावर करेगा फ्रेंड्स। यहाँ जिस एरिया में मैं रहता हूँ, यहाँ पे चौथे महीने में बर्ड का सीज़न ऑफ हो गया था। अब अगर मैं मिसाल देता हूँ, मैंने अगर 10 पेयर फिशर की लगा लिए थे शौक के तौर पे, मिसाल दे रहा हूँ, तो फिशर का रेट का भी आपको अंदाज़ा हो गया था कि यहाँ पे चले गए हैं किस हिसाब से, और उसके दाना पानी का भी आपको सारी कैलकुलेशन होती है जो भी, क्योंकि आप अभी ये वीडियो देख रहे हो, ज़ाहिर है आपको लव बर्ड का शौक है तो आप इस वीडियो पे क्लिक करके आए हैं, तो आपको सारा कुछ नॉलेज होता है। लेकिन ये कि थोड़ा बहुत जो बंदे की होता है टाइम पास, वो ही आप यहाँ पे आए हुए हैं इस वजह से कि देखें कि बंदा बोलता क्या है और क्या कह रहा है। तो फ्रेंड्स, अभी आप खुद अंदाज़ा कर लें, अगर पूरा सीज़न भी उन्होंने ब्रीड की हो, 10 बच्चे भी दिए हों, तो वो 10 बच्चे अभी के रेट के हिसाब से आपको कितने के बिक गए होंगे? ठीक है। तो एक पेयर के 4-5 हज़ार के दो, हालाँकि द द 10,000 का 12,000 का वो आपका दाना पानी वो सारा कुछ सीज़न में खा जाता है। वो प्रूफ़ की बात है क्योंकि वो गोरों ने रिसर्च की हुई है, क्योंकि एक फ़िशर जो है ना डेली 24 घंटों में 50 ग्राम खुराक लाज़मी खाता है। चाहे वो ग्रीन फूड की शक्ल में हो, चाहे सीड मिक्स की शक्ल में हो, या चाहे आप जो बाकी दालों वाला सॉफ्ट फूड देते हैं, 50 ग्राम वो लाज़मी खाता है। वही कैलकुलेशन आप जब करेंगे तो वो आपको मंथली का भी पता चल जाएगा एक पेयर का कितना खर्चा है। बाकी लाइट वगैरह और जो चीज़ें आप मुहैया करते हैं वो अलग है। मसला ये नहीं है कि फ्रेंड्स कि अभी आप तो हर बंदा ही जान छुड़ाने के लिए कह रहा है जी, क्यों नहीं थी पावर तो आए क्यों लव बर्ड में जी। हर बंदे की बात वही आती है, हर बंदा सोचता है कि कुछ एक्स्ट्रा आमदन बन जाएगी बंदे की, कुछ ना कुछ इसमें से निकल आएगा। अभी वही जिनको आप आवाज़ें दे दे के बुला बुला के आपने परिंदे बेचे उस टाइम, तो उन्हीं को आप बुरा भला कह रहे हैं कि क्योंकि लव बर्ड फील्ड में आई नहीं, इनकी होल्डिंग पावर नहीं थी। तो मैं तो कहता हूँ होल्डिंग पावर गई तेल लेने। मैं जैसे मिसाल दे रहा हूँ कि चौथे महीने में सीज़न आउट हो गया, 2 फिशरों से अभी कितना का हमने कमाया है। ठीक है। बट कमर्शियल बर्ड में 4-5 पेयर मैंने लगाए हुए थे, वो मैंने रोके हैं क्योंकि नेक्स्ट सीज़न के लिए। तो उस हिसाब से देखा जाए कि अभी तक तो इस पे लागत ही लागत आ रही है। ख़ैर मैं ये नहीं बोलता कि लव बर्ड बुरा है, लव बर्ड अपनी जगह ठीक है। उस बेचारे के साथ जो कर रहे हैं वो बहुत बुरा हो रहा है। लव बर्ड जो है अपनी जगह ठीक है, शौक है, खूबसूरत परिंदा है, रंग-बिरंगी। मैंने भी काफ़ी सारे इकट्ठे किए हैं, इंशाल्लाह रखेंगे इनको, चलाएँगे आगे भी। तो क्योंकि अपने-अपने शौक की बात होती है, तो बजीज़ भी अभी लेके आएँगे और कोशिश करेंगे और बर्ड भी लेके आएँगे। तो आप इससे वीडियो वगैरह शेयर करते रहेंगे। कॉलोनी में बना रहा हूँ वैसे भी, लेकिन बात यही है क्योंकि इन लोगों को वैसे वो बोलते होते हैं ना, बैठे-बैठे खुजली होना शुरू हो जाती है कि किसी ने अगर वीडियो बनाई ना, चलो ठीक है जी, बोल देते हैं, इसको बता देते हैं, ऐसे करो जी, वैसे करो। खुदा के बंदे, हर बंदे की होल्डिंग पावर नहीं होती है, किसी न किसी से पैसे लेके तो अपनी आमदन बढ़ाने के लिए ये काम शुरू किया होता है। कोई कोई जिसने शौकिया रखे हुए थे, उसने थोड़े से होल्ड करके आगे उसको बढ़ाने के चक्कर में था कि चलो यार थोड़े से बच्चे बेच देंगे, रेट ठीक है तो थोड़े आगे रख लेंगे, इस तरह बिज़नेस थोड़ा
تھوڑا سا چھوٹا موٹا بن جائے گا۔ ہر بندے کی ہولڈنگ پاور نہیں ہوتی ہے، جیسے کہ ابھی جان چھڑانے کے لیے سارے ہی بولے ہولڈنگ پاور جی، ہولڈنگ پاور کدھر گئی؟ بڑھ گئی ہے ہولڈنگ پاور، ہر بندے کی اس ٹائم بڑھ گئی۔ 2-3 مہینے سے آپ کے پاس پٹھا رکا ہے نا، کتنا آپ کا دل جو ہے وہ خراب ہو چکا ہوگا۔ لیکن یہ کہ قائم رہنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ اس حساب سے ٹھیک ہے، سستے ہو گئے ہیں تو ٹھیک ہے، ابھی سستے ریٹ پہ نکال دیں ان کو۔ ہولڈنگ والے چکر میں آپ مت پڑیں کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، آپ جیسے بھی ہو ٹھیک ہے۔ ابھی آپ نے کام چلانا ہے، آپ نے سیڈ مکسنگ کی پوری کرنی ہے ان کو ساری، جو باقی آپ کے پاس مہنگے پرندے، میں اکثر یہی مثال دیتا ہوں، مہنگے پرندے جو آپ کے پاس ہیں ان کو تو سنبھالنے ہیں آپ نے ساتھ، انہی میں سے آپ کو اللہ پاک آگے برکت دے دے گا۔ تو جو سستے سستے ہیں، بے شک سستے بھی ہو گئے ہیں تو ان کو نکالتے جائیں ساتھ، ان کا خرچہ پورا۔ میں خود اسی طرح کر رہا ہوں، 15 پیر پہ میرے پاس گرین فشر تھے، لیکن میں سیڈ مکس کے لیے ضرورت ہے تو میں نے 5 پیر سیل کر دیے، تو ابھی اسی سے کام چلا رہا ہوں۔ نیکسٹ بھی اگر ضرورت پڑی تو 15 میں سے 10 پیر جو بچے ان میں سے بھی 5 پیر میں اس طرح پار کروں، 5-6 پیر رکھیں گے فشر کے، باقی جو ہے میرے پاس 20-25 پیر اور باقی ہو گئے ہیں البائنو وغیرہ اور جو کمرشل وغیرہ ہیں وہ رکھیں گے۔ تو یہ بات ہوتی ہے فرینڈز، ہر بندے کا اپنا اپنا حساب ہوتا ہے، تو یہ باقی بولنا آسان ہے، پتہ اسی کو ہوتا ہے جو جس پہ بیت رہی ہوتی ہے، جو باتیں سن کے، تو جس نے پرندوں کا نظام گھر میں چلایا ہوتا ہے۔ تو ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں۔